कि 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स जब मेरे होंगे मैं तेरे को BMW या मर्सिडीज गिफ्ट करूंगा। दोस्तों, एक बार फुकरा इंसान अपने कैमरामैन की गाड़ी को बुरी तरह तोड़ देते हैं और जब उसका कैमरामैन यह सब देखता है तो वह गुस्से से रोने लगता है। तभी फुकरा इंसान उसको 50,000 रुपए देते हैं और बोलते हैं कि अपनी गाड़ी को ठीक करवा लेना, लेकिन उनका कैमरामैन नहीं मानता और बोलता है कि मुझे एक नई गाड़ी ला के दो। फिर फुकरा इंसान उसको महिंद्रा के शोरूम में ले जाते हैं और वहीं एक ब्रांड न्यू महिंद्रा स्कॉर्पियो उसे खरीद कर गिफ्ट कर देते हैं और साथ ही साथ अपने ऑडियंस को यह भी बोलते हैं कि 20 मिलियन सब्सक्राइबर्स जब मेरे होंगे मैं तेरे को BMW या मर्सिडीज गिफ्ट करूंगा।